असली बदमाश कैसे बने टॉप 3 हैक्स। नंबर 1, आपको रोज सुबह उठकर अपनी इंस्टा स्टोरी में स्कॉर्पियो और फॉर्च्यूनर की बदमाशी वाली स्टोरी डालनी है ताकि सबको लगे कि लड़का तो रिच और बदमाश है। नंबर 2, आपको पूरे इलाके में ऊंची वाली जीन्स और शर्ट पहनकर घूमना है जिसमें ऊपर के 2 बटन खुले हों और आपको पूरी चौड़ में रहना है, भले ही आपका शरीर लकड़ी जैसा हो लेकिन बदमाशी पूरी दिखानी है। नंबर 3, आपको घूमते घूमते पुलिस स्टेशन में घुस जाना है और कहना है, आज से मैं इधर का नया दादा हूं और मैं सबसे हफ्ता लेने आऊंगा। पुलिस वाले आपसे डरकर आपको हफ्ता दे देंगे और आप पूरे एरिया के नए बदमाश बन जाओगे। ऐसे ही शानदार हैक्स के लिए हमें फॉलो करें।